लूज रखो, ढीला लूज लूज लूज। हाय फ्रेंड्स, दिस डॉक्टर विनय मैसी और ये हमारे पेशेंट है। हाँ, आपको क्या दिक्कत थी? कमर में दर्द। कमर में दर्द, इनकी कमर में दर्द था करीबन 1 महीने से। तो अभी कैसा लग रहा है आपको? बिल्कुल एकदम फील अच्छा लग रहा है मेरे को। अच्छा। कंप्लीट एक दिन में रेडी हूँ मैं। इन्होंने एक सेटिंग ली है और एक सीटिंग में ही रेडी हो गए हैं। और कुछ कहना चाहेंगे? मैं वो कहना चाहूँगा भाई, अच्छा इलाज इनका, और कोई दिक्कत? विश्वास करो कोई दिक्कत नहीं है। एक बार दिखाने की वजह से मेरा पूरा कमर ठीक हो गया, आराम से घूमता फिरता हूँ।